जीवन में कभी भी अगर आपको ऐसा लगे कि आपका घर छोटा है तो एक बार मेरी कविता ज़रूर सुन लीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। क्योंकि मेरा मानना है घर का छोटा या बड़ा होना कोई मायने नहीं रखता। मायने रखता है कि आप उस घर में सुखी हैं या नहीं, आप उस घर में चैन से रह पाते हैं या नहीं। मैंने बहुत बड़े बड़े घरों में रहने वाले छोटे दिल के लोगों को देखा है और मैंने बहुत छोटे घर में रहने वाले बड़े दिल वाले लोगों को भी देखा है। नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे। और आज जो कविता मैं आपके लिए लेकर आया हूँ उसका नाम है छोटा घर। और ये कविता उतनी ही ताजी है जितनी कि आपकी आज की सुबह की चाय। यूं समझिए कि मैंने बस अभी लिखी है और उसके बाद बस आपको सबसे पहले सुनाने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की कविता, छोटा घर। हाँ, मैं छोटे घर में रहता हूँ और बड़े गर्व से कहता हूँ मैं अपने घर में रहता हूँ। मैं छोटे घर में रहता हूँ। घुसते ही एक बैठक है, बस 4 कदम जितनी लंबी। चौड़ाई कुछ खास नहीं है, दिखती भी थोड़ी बेढंगी। हाथों को हाथों में पकड़े 2 सोफे सटे दीवारों से। ठीक सामने लगी है टीवी जो दिखती साफ किनारों से। ठीक यहीं से दिख जाती है शर्माती सी किचन हमारी। ठीक यहीं से दिख जाती है शर्माती सी किचन हमारी, जिसकी रौनक रंगत पर्दे श्रीमती ने स्वयं संवारी। ठीक यहीं से दिख जाती है शर्माती सी किचन हमारी, जिसकी रौनक रंगत पर्दे श्रीमती ने स्वयं संवारी। सगे भाई से 2 कमरे हैं, सगे भाई से 2 कमरे हैं, कंधे से कंधा लिए खड़े हैं। सगे भाई से 2 कमरे हैं, कंधे से कंधा लिए खड़े हैं। दिखने में छोटे छोटे हैं पर दिल के दोनों बहुत बड़े हैं। हाँ, मैं छोटे घर में रहता हूँ और बड़े गर्व से कहता हूँ मैं अपने घर में रहता हूँ। पीछे एक छोटा सा आंगन है और एक छोटी सी बालकनी, जहां ठंडी हवाएं गर्मी में और सर्दी में आती धूप घनी। पीछे एक छोटा सा आंगन है और एक छोटी सी बालकनी, जहां ठंडी हवाएं गर्मी में और सर्दी में मिलती धूप घनी। मेरा बेटा इस घर में भी जी भर के खेला करता है। मेरा बेटा इस घर में भी जी भर के खेला करता है। उसे नहीं पता क्या फर्क बड़े और छोटे घर में होता है। अपने जीवन में एक बार सबका ये सपना होता है, जैसा भी हो बस अपना हो। अपना घर अपना होता है। सबके जीवन में एक बार सबका ये सपना होता है, जैसा भी हो बस अपना हो। अपना घर अपना होता है। घर वहीं जहां तुम चिंताओं को त्याग चैन से सो पाते हो। घर वही जहां तुम चिंताओं को त्याग चैन से सो पाते हो। अपने प्रियजन के साथ जहां सुख शांति से रह पाते हो। घर वहीं जहां तुम चिंताओं को त्याग चैन से सो पाते हो। अपने प्रियजन के साथ जहां सुख शांति से रह पाते हो। घर का विस्तार नहीं तय करता आकार हमारे सपनों का। घर का विस्तार नहीं तय करता आकार हमारे सपनों का। घर चाहे कितना भी बड़ा हो या छोटा हो, वो आपके सपनों को बड़ा या छोटा नहीं करता। घर का विस्तार नहीं तय करता आकार हमारे सपनों का। ये घर है मेरा प्यारा घर, संसार हमारे अपनों का। हाँ, मैं छोटे घर में रहता हूँ और बड़े गर्व से कहता हूँ मैं अपने घर में रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी कविता बहुत पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई है तो आप अपनी प्रतिक्रियाएं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अपने घर के बारे में भी बताइए कि आप अपने घर से कितना प्यार करते हैं। और जीवन में कभी भी अगर आपको ऐसा लगे कि आपका घर छोटा है तो एक बार मेरी कविता ज़रूर सुन लीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। क्योंकि मेरा मानना है घर का छोटा या बड़ा होना कोई मायने नहीं रखता। मायने रखता है कि आप उस घर में सुखी हैं या नहीं, आप उस घर में चैन से रह पाते हैं या नहीं। मैंने बहुत बड़े बड़े घरों में रहने वाले छोटे दिल के लोगों को देखा है और मैंने बहुत छोटे घर में रहने वाले बड़े दिल वाले लोगों को भी देखा है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं जल्दी ही एक नई कविता के साथ। तब तक आप रखिएगा अपना और अपने अपनों का ख्याल। नमस्कार।